जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद जमील है। मैं नवाबशाह से मेरे मामू आए हैं इनके डॉक्टर साहब के पास। तो पहले से काफ़ी बेहतर इन्होंने दवाई दी है। दवाई दी मतलब कि टीके और बगैर उसके मोरों का दर्द इन्होंने काफ़ी मतलब बेहतर इलाज किया है। और एक्सरसाइज भी बताई है जिनसे अब आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह बेहतर हो रहा है। मैं तो यही कहता हूँ लोगों को, काफ़ी ये कि गोलियाँ खा के दवाइयाँ खा खा के लोग परेशान हो जाते हैं, वैसे मैदा ख़राब हो जाता है। बेहतर हो सकता है कि डॉक्टर साहब के पास एक बार चेक कराएं, बिल्कुल जो है ये अच्छा ट्रीट करते हैं और इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। मेरी तरफ से बिल्कुल यही है।